एक तूफानी रात में एक टोकरी बहते बहते जंगल की सीमा पर आ रुकी। बघीरा ने देखा कि उसमें एक इंसानी बच्चा है। वो उसे भेड़ियों के पास ले गया। रक्षामा ने उसे गोद लिया। नाम रखा गया मोगली। बघीरा ने मोगली को जंगल के नियम सिखाने शुरू किए। कैसे शिकार से बचना, आवाजें पहचानना और पेड़ पर चढ़ना। बघीरा उसका पहला और सबसे भरोसेमंद दोस्त बना। मोगली को हर चीज में दिलचस्पी थी। पेड़, जानवर, आवाजें। एक दिन वो छुपकर शेरखान की गुफा के पास पहुंच गया, लेकिन बघीरा समय पर पहुंच गया और उसे खींच लाया। एक रात मोगली अकेले निकल पड़ा। अंधेरे जंगल में चमगादड़ों ने हमला कर दिया। तभी बघीरा आ धमका और मोगली को अपनी पीठ पर बिठाकर बाहर निकाला। एक दिन मोगली पर एक विशाल अजगर काआ ने झपट्टा मारा। बघीरा ने अपनी तेज पंजों से काआ को डराया और मोगली को बचा लिया। मोगली और एक बंदर के बीच खाने को लेकर झगड़ा हुआ। बघीरा ने बीच में आकर कहा, जंगल में बल से नहीं, बुद्धि से जीते हैं। जंगल के सभी जानवर पानी पीने चट्टान पर इकट्ठा हुए। वहां पहली बार मोगली को सभी ने इंसान समझकर डराया, पर बघीरा ने कहा, यह अब हमारा है। अकेला ने मोगली को सिखाया कि जंगल की आवाजों को कैसे पहचाना जाता है। जब पहली बार मोगली ने भेड़ियों की तरह हूँ हूँ किया, पूरा झुंड खुश हो गया। मोगली एक पेड़ से गिर गया और उसकी टांग में मोच आ गई। बघीरा ने पूरे जंगल में दौड़ लगाकर औषधीय पत्तियां खोजी और उसकी मरहम पट्टी की। बघीरा और मोगली पुराने मंदिर की ओर गए जहां बंदरों का राज था। वहां से उन्होंने पुराने समय की कहानियां जानी और शेरखान का रहस्य भी। बंदरों के राजा किंग लुई ने मोगली को पकड़ लिया ताकि वो इंसानों की लाल आग लाकर दे सके। मोगली अब बड़ा हो रहा था। बघीरा ने उसे सिखाया कि हर जानवर का अपना इलाका है और हर नियम का पालन जरूरी। मोगली ने भी सीखा जिम्मेदारी क्या होती है। मोगली पहली बार हाथी झुंड से मिला। उसने उनका सम्मान किया और उन्हें खाना खिलाया। हाथी राजा ने आशीर्वाद दिया, तू जंगल का सच्चा बेटा है। एक शांत रात मोगली और बघीरा जंगल में बैठे थे, जब हजारों जुगनू आकाश को रोशन कर रहे थे। मोगली बोला, बघीरा, ये जंगल मेरा घर है। मोगली ने बघीरा से कहा, अब मैं अकेला रह सकता हूँ। पर बघीरा बोला, सच्चा जंगलवासी वो है जो अकेले होकर भी साथ निभाना जानता है। एक रात मोगली ने पूछा, बघीरा, तुम इतने समझदार कैसे बने? बघीरा ने बताया कि उसे इंसानों ने पिंजरे में पाला था, लेकिन वो भाग निकला और तब से जंगल को अपना घर बना लिया। उसकी कहानी ने मोगली को गहराई से छू लिया। जंगल में सब शांत था, लेकिन बघीरा जानता था शेरखान वापस आने वाला है। उसने मोगली को चेतावनी दी, अब तुम्हें खुद को साबित करना होगा। शेरखान की भयंकर दहाड़ ने जंगल हिला दिया। जानवर डर के मारे छुप गए, लेकिन मोगली ने पहली बार बिना डरे उसकी ओर देखा। बघीरा बोला, डर से लड़ने का यही तरीका है। बघीरा और भालू ने शेरखान को हराने की योजना बनाई। मोगली को इंसानों की लाल आग लानी थी, जो शेरखान से भी ज्यादा ताकतवर थी। मोगली ने इंसानी गांव से आग चुराई, एक जलती हुई मशाल। वो डरता नहीं था, अब वो जंगल की रक्षा करने को तैयार था। बघीरा उसके साथ छाया की तरह खड़ा रहा। शेरखान और मोगली आमने सामने आए। मोगली ने मशाल उठाकर दहाड़ते हुए कहा, ये जंगल मेरा घर है। शेरखान आग से डर गया और पीछे हट गया। बघीरा ने गर्व से देखा। पूरे जंगल में एक हुंकार गूंजी, मोगली की जीत की। जानवरों ने खुशी मनाई। बघीरा ने कहा, अब तू सिर्फ मोगली नहीं, जंगल का रक्षक है। बघीरा ने मोगली से कहा, ताकत जरूरी है, लेकिन ज्ञान और धैर्य उससे ज्यादा जरूरी है। मोगली ने सिर झुकाकर बोला, ये मैंने तुमसे ही सीखा है। मोगली में वो खासियत थी जो किसी जानवर या इंसान में नहीं थी, दोनों की समझ। इसी वजह से वो जंगल और इंसान दोनों के बीच पुल बन सका। समय बीतता गया।
मोगली बड़ा हुआ, लेकिन बघीरा हमेशा उसके साथ रहा, एक गुरु, एक रक्षक और एक सच्चा दोस्त बनकर। कहानी का आखिरी दृश्य बघीरा और मोगली एक चट्टान पर बैठकर सूरज को डूबते देख रहे। मोगली अब बड़ा हो गया है और जंगल का रक्षक बन गया है। वहीं तबाकी की मौत के बाद उसके दो बच्चे गुब्बू और लुब्बू अकेले घूमते हैं। मोगली जंगल में तबाकी के बच्चों को भूखा पाकर उन्हें खाना देता है। दोनों बच्चों को मोगली अच्छा लगने लगता है। बघीरा मोगली को समझाता है कि तबाकी गद्दार था, उसके बच्चों पर भरोसा करना ठीक नहीं। मोगली सोच में पड़ जाता है। भालू की चेतावनी। भालू बच्चों को सीख देता है, अच्छाई और बुराई खून से नहीं, कर्म से तय होती है। अकड़ू भेड़िया झुंड। वुल्फ बच्चों को स्वीकार नहीं करते। मोगली उन्हें रक्षा में लेता है। कुछ भेड़िए जंगल छोड़ने की साजिश करते हैं और तबाकी के बच्चों पर झूठा इल्जाम लगाते हैं। मोगली की जांच। मोगली सबूत जुटाता है और साबित करता है कि गुब्बू लुब्बू निर्दोष है।